हम लोगों में से कई लोग अक्सर सोते वक्त खर्राटे लेते हैं, पर क्या हम जानते हैं कि आखिरकार ऐसा क्यों होता है। दरअसल खर्राटे एक तरह का साउंड है और ये साउंड तब होता है जब आदमी नींद में होता है और नींद में होने की वजह से उसके नाक और गले के इंडिपेंडेंट रूप से वो सांस नहीं ले पाता है। और इस वजह से जब हवा जो होता है उसका मूवमेंट गले से होकर अस्थिर रूप में कंपन पैदा करता है, एक साउंड पैदा करता है और उसी साउंड को हम लोग खर्राटे के रूप में ले लेते हैं। वो खर्राटा ही कहा जाता है। वेल गाइस,